चलो क्वेश्चन वन. वी हैव ऑलरेडी सीन व्हाट आर द प्रॉपर्टीज ऑफ रेगुलर एक्सप्रेशन, हाउ टू राइट डाउन द रेगुलर एक्सप्रेशन फॉर अ पर्टिकुलर लैंग्वेज. नाउ वी विल डू प्रैक्टिस फॉर सर्टेन क्वेश्चंस. सो लेट्स स्टार्ट विद अ लैंग्वेज विच सेज दैट इट एक्सेप्ट्स ऑल वॉवल्स. वी हैव टू राइट द रेगुलर एक्सप्रेशन विच एक्सेप्ट्स ओनली वॉवल्स एंड दैट टू when they come alone, means single. Okay, so it accepts only vowels. So the language is made of A, E, I, O, U. So these are vowels are finite. तो अगर ये finite है तो हम इसका regular expression कैसे निकालेंगे? बहुत आसान है. Finite का कैसे निकालते हैं? A plus E plus I plus O plus I plus O plus U. So this is the regular expression for the language which accepts any vowel which comes for only single time. Any vowel which comes only once. Ek bar aana chahiye, hai na? So any vowel which comes only once. So this is the regular expression for it. And if I change this question, if I say that the language accepts set of vowels, or vowels can come n number of times, but it accepts only vowels. अब भी है, खाली vowels ही हैं, पर कितनी भी बार आ सकते हैं. Can come any number of times. Can come any number of times. So the language is still made of A, E, I, O, U. We know that the language is made of A, E, I, O, U. The language is made of A, E, I, O, U. But it is not finite this time. It can be AA, it can be EA, it can be IA, it can be UAAA. So it is not finite. So if it is not finite, it gives us a picture that we have to use certain thing closer. So closer of what? Only vowels. So A, E, I plus O plus U ka. Agar zero or more times allowed hai, to asterisk lagayenge. वन और मोर टाइम्स अलाउड है तो प्लस लगाएंगे, है ना. तो डिपेंड करेगा क्वेश्चन में. इफ इट सेज दैट इट इज एक्सेप्टेड जीरो और मोर टाइम्स, एप्सिलॉन कैन आल्सो कम, देन वी विल पुट एस्ट्रिक. इफ इट सेज ओनली वोवेल्स कैन कम, देन वी विल पुट प्लस. सो दिस इज हाउ द न्यूमेरिकल कैन बी सॉल्व फॉर दीज टू डिफरेंट क्वेश्चंस. नाउ लेट्स चेक अनदर क्वेश्चन आल्सो. The question goes like this, that it should have only one zero. A language made of zero and one means the input alphabets can be zero and one, and it should have only one zero. Khali ek hi zero hona chahiye aapki language mein. तो एक ही जीरो होगा लैंग्वेज में, तो लैंग्वेज किस तरह की होगी? खाली जीरो पॉसिबल है, वन जीरो पॉसिबल है, वन जीरो वन पॉसिबल है ना, जीरो वन वन पॉसिबल है, वन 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 जीरो पॉसिबल है. मतलब वन कितनी भी बार आ सकता है. सो हाउ डू वी डिसाइड दैट वन कैन कम एन नंबर ऑफ टाइम्स बट ओनली वन जीरो कैन कम? सो व्हाट इज द रेस्ट्रिक्शन दैट देयर कैन बी ओनली वन जीरो? तो हमने लिख दिया भाई ओनली वन जीरो कैन बी देयर. तो जीरो तो आएगा ही आएगा, है ना. ओनली वन जीरो इज अलाउड, है ना. एंड one more thing which is very important, it is saying that only one zero is allowed. So it means that if we are having no zeros, that is also allowed. Means 111 is also allowed, single one is also allowed, double one is also allowed, a string of one is also allowed. Okay, so how to write a regular expression? We say agar khali ek zero aana hai to zero aa gaya, zero ke baad kuch bhi aa jaye, zero se pehle kuch bhi aa jaye, kuch bhi matlab one, ya fir वन अपने आप में कितनी भी बार आ जाए. बिकॉज देर आर टू पॉसिबिलिटीज, आइदर जीरो विल कम और जीरो विल नॉट कम. इफ इट विल कम ओनली वन टाइम्स. सो बिफोर जीरो वन कैन कम एन नंबर ऑफ टाइम्स, एंड आफ्टर जीरो वन कैन कम एन नंबर ऑफ टाइम्स. या तो आएगा या नहीं आएगा, या फिर जीरो आएगा ही नहीं. सो वी एड दीज टू पॉसिबिलिटीज, है ना. दीज आर द टू पॉसिबिलिटीज, वन इज विद जीरो and another is without zero. So this is how we solve
the regular expression for only one zero. If I change this question again, if we write it, we say that there is at most 1 0, at most 1 0, मतलब मैक्सिमम 1 0 आ सकता है ना, मैक्सिमम 1 0 आ सकता है ना. और पहले वाले हमने कहा था इट कैन हैव, ओ सॉरी थोड़ा सा गलत हो गया है ना, इन द प्रीवियस वन वी सेड ओनली 1 0, सो ओनली 1 0 मीन्स 0 इज मैंडेटरी, सो दिस क्वेश्चन शुड बी ट्रीटेड एज एट मोस्ट 1 0 है ना, मैक्सिमम 1 0 आ सकता है. एंड नाउ वी मेक इट दिस क्वेश्चन एज ओनली 1 0, कि खाली 1 0 आ सकता है ना, 1 0 से ज्यादा नहीं आ सकता और 0 आना मैंडेटरी है. तो इफ 0 आना मैंडेटरी है तो क्वेश्चन बिकम्स लाइक दिस, क्वेश्चन बिकम्स लाइक दिस है ना. सो दिस इज द वे वी कैन सॉल्व, एंड इन फर्दर लेक्चर्स वी विल बी सॉल्विंग मच मोर टिपिकल रेगुलर एक्सप्रेशंस ऑल्सो.